अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है भाइयों। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। तो आज फिर हम नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। आज मैं आपको अपने ललसेरे लाखे कबूतर हैं जिनसे उनका शौक़ करवाऊंगा। माशाल्लाह से मेरी घर की ब्रीड है लाखी कबूतर। बेसिक ललसेरा था, ठीक है, ललसेरा कबूतर है मेरा। वो मैं दिखाऊंगा। बुतो बांध है, वो भी मेरे पास पड़ा हुआ है। दोनों परों से शैल और बुतो बांध है वो। उसके साथ मैंने तो 3 मादियाँ लगाई हुई, उनमें से ये बचे हैं, ठीक है। तो एक मादी तो मेरे पास वो जब बिल्ली मार गई थी, जोड़े याद हो, जोड़ों मेरे कबूतर बिल्ली ने मारे थे ना, तो उनमें ना एक मादी मार गई थी इसकी, जोड़ों में गई थी, मार गई थी। एक जो था ना गर्मियों में ताल लग के मार गई थी। और जो तीसरी मादी थी वो मेरे से जाल से निकल गई थी, जाल में से। तो ये उन 3 मादियों की ब्रीड है। मुख्तलिफ मादियाँ 3 उनकी ब्रीड है। एक ललसीरी मादी थी मेरी, मकोई सी गहरी सी आंखों की, एक उसकी पट्टी मेरे पास पड़ी हुई है। एक गलवी सी मादी है उसकी है, और एक लाखी मादी थी। मैं कोशिश करूँगा कि मेरे पास वीडियो निकल आए पीछे से, या पिक्चर निकल आए जो पुरानी मेरे पास पिक्चरें पड़ी हुई हैं, तो मैं वो भी शेयर करूँगा आपके साथ। इनकी उसी मादियाँ थी इस नर के साथ जो मैंने 3 लगाई। तो चले आए, वीडियो लंबे नहीं करते, तो मैं पहले अपने बुतो बंद कबूतर का शौक़ कराता हूँ, जिसकी ये नस्ल है सारी ललसीरे कबूतर की। ये देखें माशाल्लाह से, ये मेरी ब्रीड है, माय ओन ब्रीड है। ये देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा माशाल्लाह से। इतने खूबसूरत, इतने हसीन कबूतर हैं मेरे ये देखें जी, ये ललसीरा कबूतर है। ये दोनों परों से शैल है, बिल्कुल बूढ़ा हो चुका है, ठीक है जी। तो चले आए, मैं इसकी शौक़ करवाता हूँ आइज़ का। ये देखें जी, ये माशाल्लाह से इसकी आइज़ है। मैं कैमरे को जूम कर लूँ। दुआ करें बीच में कोई कॉल चलना है, कॉल जब आती है बीच में तो वीडियो मेरी स्टॉप हो के सेव हो जाती है, फिर बाद में मुझे जोड़नी पड़ जाती है। तो फिर बाद में वीडियो जोड़ने के लिए ज़रा मुश्किल होती है। चले आए जी, ये मेरा ललसीरा कबूतर है। इसके साथ मैंने लाखी मादी लगाई थी, ललसीरी लाखी, तो उसमें से ये बाकी ब्रीड मेरी निकली। इसमें से 3 मादियों में से मेरे पास बच्चे हैं, मैं वो शौक़ कराऊँगा आपको उन बच्चों का। ये कबूतर की आइज़ है मेरे ललसीरे की, माशाल्लाह देख सकते हैं। ये भी गार का पट्टा है मेरा। ये बाजुए मोड़ा हुआ कबूतर हमारा, इसकी बहुत फड़के थी। ये मेरे वालिद साहब का कबूतर है, ललसीरा गार का है ये माशाल्लाह। ये पुराने ललसीरे होते थे ना, ये वो थे। मैं दिखाऊंगा कि ये पहले किस तरह का था। मैं इसकी पट्टी एक मेरे पास पड़ी हुई है, मतलब समझ लो पोतरी पड़ी है, पोती इसकी, वो मैं दिखाऊंगा तो आपको यकीन हो जाएगा कि ये उसी की पट्टी है, क्योंकि वो सेम ऐसी थी। मतलब ये जो सनारा ना बचपन में सेम ऐसा था। ये कबूतर की आइज़ है। चले आए कबूतर के पार का शौक़ करवा दूँगा। ये देखें ये पार है इसका, कुंदा है। ये मैंने गोल किया था बिल्कुल ही, 9वें कुंदे का कबूतर था मेरा ये। चले आए, मैं अगले पार का शौक़ करवाता हूँ आपको। ये देखें माशाल्लाह, बिल्कुल बूढ़ा कबूतर है, बुतो बांध है ये, एजड कबूतर है। ये देखें बिल्कुल बांध दूँगा कबूतर है मेरा। ये अब मैंने ऐसे ही रखा है, इसको ज़िबा शिबा नहीं किया। अगर किसी ने खाने के लिए मांगा तो उसको दूंगा ये ज़िबा करने के लिए। ये ललसीरा कबूतर था। ये इसकी देखें हड्डी माशाल्लाह, क्या बात है। सब ऐसे ही हैं, रेशम की तरह मुलायम और खूबसूरत कबूतर है मेरे ये मैं छोड़ के दिखा, कबूतर छोड़ दिया मैंने। अब मैं इसका पट्ठा दिखा दूँ, सबसे बड़ा पट्ठा जो है इसका। पहले उसका शौक़ करवाते हैं आपको। ये जी मैं नार पकड़ के ले आया हूँ। इस कबूतर का पट्ठा मेरे पास जो ये पड़ा हुआ है, ये गलवी मादी है ना, गलवी मादी ललसीरी, ये उसमें से आया था मेरे पास। इसका भी मेरे पास एक बच्चा पड़ा हुआ है, एक भी नहीं बल्कि 2 पड़े हैं। एक पट्टी है और एक पट्ठा है, और ये कबूतर अभी 2 बच्चे और पाल रहा है माशाल्लाह से। तो चले आए, मैं इसका शौक़ करवाता हूँ। ये ललसीरा कबूतर है मेरा, गलवों में से बना हुआ है।
तो मैं इसकी आइज़ का शो करवाता हूँ आपको, क्योंकि धूप ना चली जाए, फिर धूप चली जाती है ना तो आइज़ सही नहीं आती। ये देखें जी, ये माशाल्लाह से ये आइज़ है इसकी गलवे कबूतर की। ये इसका बाप था जो मैंने पहले दिखाया था, शेल। सबर यार। ये देखें जी माशाल्लाह से कितना बेहतरीन कबूतर है। इस कबूतर के एक के दो बच्चे मेरे हाथ दूसरी छत पे भी आए, मेरे शक पड़ रहा है, मैंने उड़ाने के लिए भेजे थे। अभी माशाल्लाह 2 बच्चे पाल रही है। एक तो सेम अपने दादे पे ले गया, ललसीरा सही है, वो भी गहरा ललसीरा है, और दूसरा अपने पे लाखा ले गया ये। तो इस तरह मैं इसका शौक करवाऊँगा, गलवा से ले गया ये देखें जी माशाल्लाह क्या बात है, बेहतरीन कबूतर है जी, आइज़ है बेहतरीन इसकी। तो चले आए, मैं पार का शौक करवाता हूँ आपको। इसका 9-10वां बराबर है, ये इसका पारा है सबर। ये देखें जी, थोड़ा सा नवा बड़ा हो गया, वैसे 9-10वां बराबर ही समझे आप। ये इसका कुंदा है, बेहतरीन पारा, देखें आप, अंदाज़ा हो रहा होगा आपको देख की। ये देखें, ये दूसरी साइड की बाजू है इसकी, माशाल्लाह से कितनी लेंथी और बेहतरीन बाजी है। ये भी उड़ा हुआ मेरे पास, हिला हुआ कबूतर है, ये भी मेरा काफ़ी उड़ा है ये मेरे पास। ये ख़राब पार देख रहे होंगे, इस साइड पे भी उधर भी है इसका एक। तो ये देख सकते हैं, ये माशाल्लाह से इसकी तीली देखें, पेपर देखें पार का, बेहतरीन है जी इसका। और कोड़े कबूतर हैं ये भी मेरे माशाल्लाह से। ये देखें ये पार है इसका, पार की सेटिंग देखें, डिज़ाइनिंग देखें कैसे तरतीब से पार जा रहा है। खैर इसके बाद मैं इसकी टेल का शो करवा रहा हूँ आप। ये टेल है इसकी, ये इसके पंजे हैं। ये कबूतर भी ज़रा सा एजिड हुआ है मेरे पास, ये इसके पंजे ख़राब हुए हैं, नज़र आ रहे हैं, बूढ़ा हो गया ना ये, इसके पंजे ज़रा ख़राब हुए हैं। इसको इंशाल्लाह ताला वैसलीन लगाएंगे, वैसलीन वगैरह तो पाँव इसके ठीक हो जाएंगे। ये इसके नाखून और पंजे थे। ये बेसिक कबूतर था, ये मैं छोड़ के दिखाता हूँ आपको, ये छोड़ दिया मैंने, ये लाखा कबूतर था। अब मैं अगले भाई का शो करवा दूँ इसकी, मत रहा भाई है। जी बीच में कॉल आ गई थी किसी की, वीडियो स्टॉप हो गई थी मेरी। इस पर बड़ा गुस्सा चढ़ता है जब बीच में कॉल आती है किसी की, वीडियो स्टॉप हो जाती है। तो अगले भाई का शौक करा रहा था, ये एक और माह में से है, ये देख सकते हैं, ये ललसीरा लाखा से है, ये दूसरी माह में से है इसका। ठीक है जी, इसमें से काफ़ी मेरे पास बहन भाई हैं इसको उतर के ना, इसके साथ के बहुत बहन भाई हैं इसके मेरे पास। तो चले आए, मैं वीडियो को कैमरे को जूम करता हूँ। हाँ, चौथ का कैमरा जूम नहीं हो रहा। ये देखें जी, ये इसकी आइज़ है जी दूसरे कबूतर की, माशाल्लाह। ये उसी गलवे का भाई है मतरिया। ये देखें जी, ये इसकी दूसरी नेक्स्ट आइज़ है। इनकी जो सी माँ थी ना, वो मेरे से जाल से निकल गई थी, जाल से निकल गई थी। बारह लिया कि शुक्र है ये काफ़ी बहन भाई दे गए मुझे। तो लेकिन कबूतर भी बोतो बंद हो गया, अब तो फायदा ही कोई नहीं। जो मेन इनका बाप है वो बोतो बंद हो गया, मकसद ही आउट हो गया। तो चले आए, मैं पार का शो करवाता हूँ। ये जी, ये इसके पार है, 9वां बड़ा है, 10वां छोटा है।
ये बेसिक पार इसके ख़राब हो गए थे, मैंने इसको बीच में इसलिए वो पार खींच दिए हैं। ये इसकी तीली है, पेपर के पार देखें, ये देखें उधर काफ़ी सारी झाड़ की हुई, ये नए पार निकाल रहे, काफ़ी घसे हुए पार थे तो फिर मैंने खींच दिए थे इसके। अभी भी देखें घसे हुए बीच में हैं ये, बाहर लाके परपट्टी दूंगा, उसमें भी इसको काट दूंगा, परपट्टी दे दूंगा, तो ये भी मेरा माशाल्लाह हिला हुआ कबूतर है। इनकी परवाज़ बहुत है जी मेरी माशाल्लाह से। ये लाखे कबूतर हैं, ये मेरे शाम तक उड़े में हैं, ये इसलिए मैंने रोके हुए हैं। तो फ़िलहाल तो मैंने ये सारे खालस जोड़े तो गए हुए हैं, तो आगे इनकी पट्टियाँ पटाएँगे ना, उनको मैं आपस में क्रॉस ब्रीड करूँगा। इनको वाइट में भी करूँगा, वाइट कबूतर में भी इनका क्रॉस डाल दूँगा, गोल्डन में डालूँगा, फिरोजपुरियों में डालूँगा, टेडियों में डालूँगा, क्योंकि मेरे पास 7-8 नस्लें हैं पुरानी। जंसिरे हैं, पैंतियों वाले हैं, टेडी हो गए, खाक सिरे भी हैं मेरे पास माशाल्लाह से। तो इसलिए मैं आपको ना इनको मुख्तलिफ़ कबूतरों में क्रॉस करूँगा। ये इसके पंजे थे और नाखून है, ये कबूतर है जी। इसका दूसरा भाई मैं दिखाता हूँ। ये जी अगला भाई आ गया, ये उसी का ही भाई है। तो मैं इसकी आइज़ का शौक करवाता हूँ पहले आपको। ये भी अंडे पे बैठा हुआ था, इसकी मादी ने एक अंडा दिया है। ये जी, ये इस कबूतर की आइज़ है। उसी का भाई है, ये लाखे का ही। ये देख सकते हैं, ये इनकी बाप की आंख ऐसी है, जो इसकी इनकी माँ थी ना, वो ज़रा सी लाल आंख की थी। इसमें काफ़ी सारे हैं जो माँ की साइड पे भी गए हैं, आंख ले गए हैं, लेकिन जब जूं जूं ये पुराने होते हैं ना, तो इस तरह के ज़र्रात निकाल देते हैं। मेरे ये लाखे कबूतर है ना, इनके ज़र्रात ऐसे आ जाते हैं। तो माशाल्लाह से ये इसकी आइज़ थी, कैमरे को वापस लेके जाते हैं। अब मैं इस कबूतर के पार का शो करवाता हूँ। नवा बड़ा है इसका भी माशाल्लाह से। ये देखें, ये पार है इसका, कुंडा है ये, बगल देखें इसकी, पार की देखें, सेटिंग देखें माशाल्लाह, परों की तरतीब देखें। ये देखें जी, नवा बड़ा है, 10वां छोटा, और ये देखें परों की तरतीब माशाल्लाह। तीली देखें, पेपर देखें पार का कितना बेहतरीन है, लाजवाब है। तो चलिए आए, मैं नेक्स्ट अगले बाजू का शो करवाता हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी। ये देखें जी माशाल्लाह, हाय हाय मज़ा आ गया। ये देखें कितना बेहतरीन कबूतर है, पार के ऊपर पार कैसे है। ये देखें जी, नवा बड़ा है, 10वां छोटा है। ये इसका पार है, तेज पेपर की तीली देखें, पेपर देखें पार का, बेहतरीन है जी माशाल्लाह। खूबसूरत कबूतर है मेरे, बहुत ही है, लाजवाब कबूतर है जी, पुरानी नस्लें हैं ये इसकी टेल थी, ये इसके नाखून है, ये इसकी उंगलियां टेढ़ी हुई देख रहे हैं, टूटी हुई टेढ़ी उंगलियां। ये इसके नाखून थे। ये कबूतर था, ये मैं छोड़ दिया। अब अगले भाई की बारी है, इसके अगला भाई लेके आते हैं पकड़ के। अब पकड़ा जाए तो बेहतर है। तो चले आए, अगला भाई पकड़ लिया मैंने। क्या बात है जी माशाल्लाह से, इतने खूबसूरत कबूतर है मेरे ये, फिर बयान नहीं कर सकता। इसका दूसरा ये है कि जोल के 2 भाई हैं मेरे पास, ये वाले, ठीक है ना। ये अंदर एक अंडों पे बैठा है, मैं लेके आता हूँ उसको उठा के अंडों से, पहले इसका शो करवाऊँगा आपको। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, देख रहे हैं ना, सुर्खी जब से इसकी आँख में आई है लाली, ये माँ की वजह से आई है। इसकी माँ ऐसी थी। मेरे माशाल्लाह से बेहतरीन और ख़ूबसूरत कबूतर हैं ये लाखे। अगली आँख का शौक़ करें इसकी, हाय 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 मज़ा आ गया। देखें जी माशाल्लाह लाजवाब कबूतर है मेरा ये।
क्या बात है, क्या बात है। तो इसके पर का शो करवाते हैं आपको। इसका 9वां-10वां बराबर है। ये कुंदा है इसका माशाल्लाह। ये बाजू भी आ रही है, देखें जी। 9वां-10वां इसका बराबर है। ये आया है, कितना शानदार पार है। देखें जिसका कैसे तरतीब से लेवल से ऊपर जा रहा है। आया है, क्या बात है। तीली देखें, पेपर देखें पार का, लाजवाब। ये इसका अगले पार का शो करवा दूँगा आपको। क्या बात है जी, ये देखें जी। ओए ओए माशाल्लाह, बहुत ही हसीन कबूतर है मेरे ये। इनकी पार देखें जी, क्या बात है। 9वां-10वां बराबर और बेहतरीन लाजवाब कबूतर है मेरे ये असल में बुरा मनाते हैं बहुत हाथ में। ये टेल है इसकी। ये पंजे हैं इसके, नाखून और पंजे देख सकते हैं। जो इनका बाप है ना ललसीरा मुकोया, वो गैर यहाँ वाला बुतो बांध हुआ दिखाया आपको शायद, वो काले नाखूनों में। ये जिनसे है ना ये लाखे मेरे ये वाले, ये लाल नाखूनों में, जैसी नोक है इनके वैसे नाखून है। तो ये कबूतर था, इसका अगले भाई का शौक करवाता हूँ मैं, अंदर से लेके आता हूँ अंडों से उठा के। माशाल्लाह से अगला भाई भी आ गया, इसका भी 9वां-10वां बराबर है। ये दोनों एक ही जोड़ के हैं। इसका मैं शौक करवाता हूँ। इसका कैमरे को जूम कर लेते हैं। चलो जूम हो जा। ये जी, ये इसका अगला भाई है। ये दोनों एक जोड़ के हैं, देख सकते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, आफरीन है जी कबूतरों पर, लाखों पर माशाल्लाह। ये भाईजान ये कबूतर देखने को भी नहीं मिलते। ये ऐसी नस्लें हैं, ब्रीड है, और इनकी इतनी परवाज़ है कि आपकी सोच है। मौसम भी ख़राब हो रहा है, हवा भी तेज़ चल रही है, मगरब का टाइम है, दाना भी डालना है इनको। चले आए मैं पार का शौक करवा दूँ। भाईजान बीच में कॉल आ गई थी तो वीडियो इसलिए स्टॉप हो गई थी। तो मैं नार का शौक करा रहा था आपको। कबूतरों का दरवाज़ा खोल गया था, कबूतर सारे अंदर चले गए थे। मैं दोबारा पकड़ता हूँ कबूतरों को, तो चलो शौक करवाता हूँ आपको। ये जी पार का शौक करवा रहा था कबूतर का। ये माशाल्लाह से पारा जी 9वां-10वां इसका बराबर है। ये देखिए, ये भी लावा कबूतर है मेरा माशाल्लाह। जितने लाके दिखाऊंगा आपको हिले हुए हैं मेरे माशाल्लाह। ये भी 10वां पार निकाल रहा है नया, ये जाके बराबर हो जाएगा। खैर ये इसकी टेल है, ये इसके पंजे हैं, खुश्क पंजे और नाखून देख सकते हैं, लाल काले मिक्स हो गए हैं इसके तरह से। ये लाखों कबूतर था, मुझे अब याद भी नहीं किस किस की वीडियो बनाई है, बीच में स्टॉप हो गई थी वीडियो। तो इसके बाद किसकी बारी है, कौन सा लाखा था। इस इलाके की पट्टी का शौक करवा दूँगा, इसकी बहन का बिल के। ये 9वें कुंदे की कबूतरी है मेरी, ये देख सकते हैं। ये लाखी, मैं वीडियो को ज़रा जूम कर लूँ, ज़्यादा ही जूम हो गया। चले खैर देखते हैं इसमें आती है सही या नहीं आती है। बहरहाल ये आई है जिसकी फीमेल की। धूप भी चली गई है।
ये नेक्स्ट आइज है इसकी, देखें जी। सबर है गिची पढ़ना किधर में तेरी, सबर। ये इसकी नेक्स्ट आइज है जी। पार का शौक करवाते हैं आपको इसके। ये इसका पार है जी। बगल देखें, ये बीमारी वाले पार हैं इसके, देख सकते हैं रेशे वाले, कमज़ोर कमज़ोर पार हैं बीमारी वाले। ये देखें जी, ये इसका पार 9वां बड़ा 10वां छोटा है। क्या बात है जी। इसी तरह दूसरी साइड का पार का शौक करते हैं। ये इसकी दूसरी साइड की बाजू, माशाल्लाह। ये देख सकते हैं 9वां बड़ा 10वां छोटा। क्या बात है जी, बेहतरीन कबूतरी है मेरी ये। खैर ये टेल है इसकी, ये पंजे और नाखून देख सकते हैं। ये इन दो भाइयों के बाद की बहन है। ठीक हो गया जी। इसके बाद आप किसका शौक़ करना है? इसके बाद इसके एक भाई का शौक़ करवाती हूँ आपको। धूप भी चली गई है। ये माशाल्लाह से अगला भाई इनका। ठीक है जी। इसका भी 9वां कुंडा जो है ना बड़ा है, 10वां छोटा है। तो चले हैं इसकी या इसका शौक़ करते हैं। ये जी, ये जू पुराना होगा तो माशाल्लाह से ज़र्रात निकाल लेगा, अपने ज़र्रात ले आएगा, उसमें वाज़िया कर जाएगा। ये झोले में पड़ गया था, ये मैंने झोले से ठीक किया इसको। इसको भी शिकायत है झोले की वैसे। ये देख सकते हैं हसीन आँख है इनकी कितनी, माशाल्लाह। तो इसके पार का शौक़ करते हैं। ये जी इसका पार है। कैमरा जूम तो नहीं है, हाँ जूम हुआ है। ये इसका पार था। ये माशाल्लाह जितने दिखा दूँ आपको सारे मेरे ले हैं। ये देखें 9वां पार बड़ा 10वां छोटा। ये नहीं लाखों का बहन भाई है। ये पट्ठा है मादी खुआरा, लेकिन पट्ठा है ये, नारा है ये। इंशाल्लाह इसको कोशिश करेंगे आगे बढ़ाएंगे इसको भी दोबारा। झोले से तो निकल आया, ठीक हो गया, तो इसको रिज़ल्ट देखेंगे क्या रिज़ल्ट देता है ये। ये देखें जी तरतीब देखें प्रो की, मैं कहता हूँ कि बेहतरीन तरतीब है जी इसकी। कितना खूबसूरत कुंदा है इसका। खैर इसकी टेल का शौक़ करते हैं। ये टेल है इसकी। ये इसके पंजे और नाखून देख सकते हैं, नज़र आ रहे हैं। काले भी हैं, सफ़ेद भी, लाल पंजे दोनों मिक्स हैं इसके। क्रॉस में है ना, बाप जो इनका ललसीरा है और माल आखी जो है, इसलिए। खैर ये इसका शौक़ हो गया। इसके बाद मैं करवाता हूँ आपको जो ये नीचे ललसीरा कबूतर है, ये वाला। इसकी 2 पट्टियाँ मेरे पास और एक पट्ठा है, इसका शौक़ करवा दूँगा मैं आपको। ये जी मादी आ गई ललसीरी, माशाल्लाह कितनी खूबसूरत मादी है। ये किधर गया? ये बैठा हुआ है कबूतर, इसकी पट्टी है। 2 बहनें हैं ये, एक सफ़ेद निकाली हुई है इसने, ये लाल से दाग वाली, और एक ये है। तो ये दोनों बच्चे मादियाँ पाल रही हैं। खैर मैं इसका शौक़ करवा दूँगा इसका। ये देखें जी माशाल्लाह, इसकी माँ भी गलवी है।
इसकी माँ मार गई मेरे पास, बिल्ली ने मारा था उसको भी। शैल थी लेकिन बिल्ली मार गई थी इसको। ये देखें जी, ये इसकी आइज़ है, ये इसकी दूसरी आइज़ है। क्या बात है जी, माशाल्लाह। गार की पट्टी है ये मेरी हिली भी नहीं है, ये मैंने नहीं उड़ाई, दोनों मादियाँ। ये मैंने दोनों पट्टियाँ रोक ली थी क्योंकि मेरे पास पट्टियाँ है ही नहीं है, तो ये मैंने ब्रीड के लिए रोकी थी। तो ये इसका कुंदा है, कितना बेहतरीन कुंदा है, देख सकते हैं आप। तो ये इसका 9वां 10वां बराबर है, देख सकते हैं आप, माशाल्लाह। कितनी बेहतरीन पट्टी है ये, छोटी सी पट्टी है मेरी, बिल्कुल लाइट वेट की है। ये देखें, ये दूसरी साइड का बाजू, ये आया है, तरतीब देखें पार की, माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त तरतीब है। सबर सबर, ये धुम खोलती है, आदमी पकड़ो दे, सबर है सबर। ये टेल है बारह इसकी जी। ये पंजे और ये नाखून देख सकते हैं इसके, माशाल्लाह। इसके अगली बैंड का शौक करवाते हैं जी आप। तो ये इसकी अगली बैंड आ गई, ये भी इसी की बहन थी जो जी मैंने पहले मादी दिखाई है। ठीक है जी, ऊपर ये बाप इसका ऊपर बैठा हुआ है, ये वाला बाप है इनका, वही ललसीरा गलवासा। तो ये माँ की वजह से इस तरह आ गई हैं पट्टियाँ। कैमरे को जूम कर दूँ मैं, इसकी आइज़ का भी शो करवा दूँगा आपको। कैमरा ज़्यादा ही जूम हो गया। ये चीज़ की आइज़ है, इसकी दूसरी आइज़ का भी शो करवा दूँगा आपको। ये इसकी दूसरी आइज़ है, माशाल्लाह देख सकते हैं आप। ये दोनों बहनें ना एक ही जोल की हैं। इसका 9वां पार बड़ा है, 10वां छोटा है इसकी पट्टी का। ये देखें, क्या बात है, देख सकते हैं आप, बेहतरीन कुंदा है इसका भी। दूसरे बाजू का शो करवाता हूँ जी आपको इसकी। सबर है सबर। पार निकाल रही है अभी साइड का, चले खैर। ये देखें जी, तरतीब देखें परों की, हाय हाय, सुपर सुपर क्लास के कबूतर हैं मेरे। खैर ये टेल है इसकी, ये इसके नाखून और पंजे देख सकते हैं। ये कबूतर, ये भी इसी की पट्टी है। अब इसका एक पट्ठा दिखाती हूँ और आपको, गलवा। हाथ में नहीं आते कि पकड़े नहीं है ना, उतना हाथ में पकड़ा ही नहीं देते ये। सबर सबर यार, कैमरे को जूम करते हैं। ये पट्ठा जी, इसी गलवे कबूतर का, ये गलवा देखा माँ पे गया हुआ। ये इससे पहले 2 इसकी बहनें थी, ये बाद में ये भाई आया है। अभी 2 बच्चे और हैं, इसके 2 बहन भाई और पाल रहे हैं। ये लावा मेरा, माशाल्लाह इसको उड़ा रहा हूँ मैं। इसको इंशाल्लाह इस बारी पर पट्टी देनी है मैंने, फिर देखते हैं ये क्या करेगा इस बारी। ये इसकी आइज़ है, इसके पार का शो कराऊँगा आपको मैं। इसका भी 9वां 10वां बराबर है। ठीक है जी, पार भी कसे हुए हैं सारे, ये देख सकते हैं। बाजू देखें इसका, माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त बाजू है। देखें 9वां 10वां बराबर, पार घसे हुए नज़र आ रहे हैं आप। काफ़ी उड़ा है मेरे पास ही, तो इंशाल्लाह प्रॉपर्टी देंगे आगे आप। मौसम भी सर्दियाँ, तो मैं इसलिए इनको उड़ाता नहीं हूँ, इसमें गार ही नहीं बैठते, पूरे नहीं होते गार। ये देखें जी, ये पार है इनका, अब मज़ा आ गया। तो इंशाल्लाह इस बार इनको प्रॉपर्टी देंगे, तो देखेंगे इस बार गर्मी में क्या करते हैं।
गर्मी का रिजल्ट देते या नहीं देते सही, बिल्कुल ही घसे हुए हैं पार इसके। ये माशाल्लाह इस नर में से ये 3 पट्टी पटे हैं। ये देखें, यहाँ गलवासा नज़र आया ना, ये सेम अपनी जो सना उस पर गया है, वहाँ पे चला गया गलवा। तो अब मैं एक और पट्ठा दिखाती हूँ। वो जो सना पट्ठा इस नार का पट्ठा है, किधर गया नार वो बोला, वो ये नीचे बैठा हुआ है। इसका भी एक पट्ठा मेरे पास पड़ा है, वो भी मैं उड़ा रहा हूँ, ये लावा है मेरे पास। ये इस नार का पट्ठा, भाई इसका शो करवा दूँगा आपको। माशाल्लाह ये देखिए जी, कितनी बेहतरीन साइज़ है। ये उसका दत्त पोतरा है जो मैंने पहले 3 दिखाया ना, 2 मादी और 1 नर। ये उनका चाचे का पुत्र है जी, चाचे का बेटा जी। तो इसके बाप ने भी जिसके साथ मादी के जोड़ा लगाया वो उसने अंडा दिया हुआ है माशाल्लाह। इसके पार का शो करवाते हैं आप। इसका भी 9-10वां बराबर है जी। ये रंग देख रहे हैं लगे हुए मेरे, बाजू की लेंथें देख सकते हैं आप, बगलें देख सकते हैं कबूतरों की, आपको अंदाज़ा आ रहा होगा कि कैसे कबूतर हैं मेरे माशाल्लाह। तीली देखें, पेपर देखें पार का, बेहतरीन है। ये देखें जी, दूसरी साइड के कुंदे का शौक करवाता हूँ आपको। ये दूसरी साइड का बाजू है जी इसका, ये देखें जी माशाल्लाह, मज़ा आ गया। ये बाजू है इनका प्रॉपर, तरतीब देखें परों की कितनी खूबसूरत है जी। तो चले आए, मैं आपको इसकी टेल का शो करवा दूँ। ये टेल है इसकी, ये इसके नाखून और पंजे देख सकते हैं। सब्र यार सब्र। ये जी माशाल्लाह। इसकी एक बहन है मेरे पास, वो भी दिखा दूँगा आपको। वो अपने दादे पे गई हुई है, वो भी ली है मेरी माशाल्लाह। चले ये देखें जी, ये अपने दादे पे गई है। इसका दादा सेम पहले ऐसा था। तो ये इसी पट्टे की बहन है, ये भी ली हुई है, 12 जोड़ों में ले लिया मैंने, इसको उड़ा नहीं रहा। ये देखें जी माशाल्लाह, हाय हाय सुपर सुपर। तो ये आपस में मैंने ना क्रॉस, इनको आपस में क्रॉस किया हुआ है। जितने इलाके हैं ना मेरे, मैंने खालस क्रॉस किए हैं, मतलब भाइयों के आपस में बच्चे हैं जैसे, वो आपस में क्रॉस किए हैं इस तरह। ये देखें जी माशाल्लाह, क्या बात है क्या बात। चले इसके पार का शौक हुआ, ये इसका पार है जी। ये इसका दूसरा पार। सब्र ना यार। ये 9वां बड़ा है इसका, 10वां और 8वां छोटा है। पार निकाल लिया ये देखें जी, तरतीब देखें परों की माशाल्लाह, आउट क्लास। ये टेल है, ये इसके नाखून और पंजे देख सकते हैं। दाने का टाइम भी हो रहा है, ऊपर पूरा मना रहे हैं, ठंड भी है। अब मैं दिखाता हूँ, एक कस्तूरी रह गई है। जो ललचीरा कबूतर है ना, उसकी जो सी पट्ठी थी, जो पहली मादी थी बिल्कुल एक बड़ी मुकोई सी, उसमें से भी एक पट्ठी थी इसकी। 3 मादियाँ लगाई थी ना, तो बाकी में से जो लाखी पट्ठी थी ना, लाखी मादी थी मेरी, उसमें से मेरे पास काफ़ी नस्ल है। जो गलवी थी उसमें से इतनी नहीं थी,
और इसमें से ये आया कि ये देखें जी, ये माशाल्लाह ये सी लग्जरे की है, लेकिन इसकी माँ भी ऐसी थी, ये सेम अपनी माँ पे गई है। मैं इसकी पिक्चर मेरे पास पड़ी हुई होगी, इसकी माँ की, बाप की, दोनों की। मैंने हो सकता है लगाई भी हो पीछे मेरी वीडियो में। आप देखें वीडियो के अंदर मैंने ना शॉर्ट एंड वीडियो थी ना, शॉर्ट की वीडियो शुरू की, उसमें मैंने इसकी माँ की लगाई हुई है, इस नार की, इसी नार के साथ इसकी माँ थी। तो चले यहाँ इसका शो करा दूँ पार का। ये पार है इसका, ये देखें जी माशाल्लाह बेहतरीन जी, 9-10वां बराबर है इसका भी, बेहतरीन पार है इसका भी, क्या बात है जी। ये देखें जी, खूबसूरत कबूतर है मेरे बहुत ही। है 9वीं कली टूटी हुई है इसकी। खैर ये इसका पार है, ये इसकी टेल है, ये इसके पंजे और नाखून देख सकते हैं। सब्र है यार, खुश्क पंजे और नाखून। अभी यह है कि सारे पूरे हो गए हैं। अब मैं वीडियो को ये शौक करें जी मेरे कबूतरों का, लाखी ब्रीड का। ये लाखी ब्रीड है जी मेरी माशाल्लाह। कैमरे को जूम कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, शौक करवाते हैं इनका। ये जी ये लाखे कबूतर हैं मेरे। तो इसी के साथ इजाज़त दे जी, हमें नेक्स्ट वीडियो में हाज़िर होंगे। और हमें कमेंट में राय दें अपनी अपनी जी कि मेरी ये ब्रीड कैसी लगी आपको, माशाल्लाह से लाखी ब्रीड कैसी लगी। तो इसके साथ इजाज़त दें जी, अल्लाह हाफिज़।